सर्दी और ज़ुकाम के लिए बनाते हैं ये मसाला टी। तो 1 कप पानी लिया है मैंने, इसमें डालिए दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और फ्रेश अदरक को कूट के डाला है। साथ में डालेंगे हम इसमें 2 चम्मच के करीब चाय पत्ती और चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डालिए। तो इसे हम अच्छे से बॉईल करेंगे 1 मिनट तक, जब तक कि ये सारे जो मसाले हैं इनका फ्लेवर जो है वो चाय में आ जाए। तो इसके बाद हम डालेंगे इसमें 1 कप दूध और दूध डालने के बाद अच्छे से चाय को बॉईल करेंगे। बॉईल आने के बाद अब देखिए हमारी मसाला टी जो है कितनी अच्छी बनकर रेडी हो चुकी है। आपको अगर सर्दी खांसी की प्रॉब्लम है तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। थैंक्स फॉर वॉचिंग अनुराधा।